सैड स्टोरी या फिर उदास रहने का ये मतलब नहीं होता भाई कि प्यार मोहब्बत में धोखा मिला हो। हम बचपन में सोचते थे कि बड़े होके ये सब अचीवमेंट करेंगे, अपने माँ बाप को ये खुशियाँ देंगे, अपने दम पे अपने शौक़ पूरे करेंगे। ऐसा कुछ नहीं हो रहा है भाई। ज़िंदगी जहाँ थी वहीं की वहीं रुकी पड़ी है। साल पे साल बीतते जा रहे हैं, माँ बाप की उम्र बढ़ती जा रही है और हम कुछ नहीं कर पा रहे। उदास रहने के लिए तो यही बहुत है भाई, या प्यार मोहब्बत की भी ज़रूरत है।